देखिए दोस्तों, आए हैं जेठानी का घर और जेठानी का घर में मिला है हमको खाने के लिए सठौरा। सठौरा बोलिए, छनका बोलिए, अदरसी बोलिए, मतलब बहुत कुछ बोले थे क्योंकि गुड न्यूज है। और इधर देखिए इनको हुआ है तो उसी का खुशी में खा रहे हैं सठौरा। तो आप लोग भी आइए और ठंडा का मजा लीजिए। गुड़िया का भाई आने वाला है। बेटा बोलो भाई है। सब आवे छे साथ साथ मॉडल जुग के। और इधर पकौड़ी बन रहा है। देखिए पकौड़ी बनने का तैयारी हो रहा है। गोभी का बंदा गोभी का। हेलो दोस्तों, कैसे हो? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे, भले चंगे होंगे, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। गुड मॉर्निंग तो अभी नहीं है क्योंकि दोपहर का टाइम है। गुड आफ्टरनून है। शाम गए थे दोपहर में 3 बजे के लगभग जेठानी के यहाँ। तो अभी चल रहा है मस्ती मजाक, ऐसा कुछ भी नहीं है। तो हो रहा है अभी बातचीत, ऐसे ही थोड़ा बहुत मस्ती मजाक कर रहे हैं। तो अभी ऐसा कोई अब नहीं है, कुछ भी होने वाला नहीं है। बस ठंडा का मौसम था तो बनाई थी। तो कब से बुलाहट हो रहा था तो वो गए, घूम फिर के आए। और ये देखिए हो रहा है पकौड़ी का अभी। और बड़ी जेठानी भी आई है तो सब बैठ के खा रहे हैं। और एक जेठानी छान रही है। तो बहुत दिन से नहीं गए थे और बाबू आया है तो देखने के लिए गए थे। बड़ी जेठानी का नाती न्यू बेबी आया है तो वही देखने आए थे। तो पहले इधर आए, घूम फिर के फिर उधर जाएंगे। और बड़ी जेठानी भी आ गई है पकौड़ी मौका का चौका एकदम पूरा मारने के लिए। तो आइए आप लोग भी। अबली बड़की मसाला बनेते तो हम मछली तीनों खा लिए बनेगा नहीं भैया बना सही है। ठंडा हो गया। और गुड़िया को दे रही है खाने के लिए बड़ी जेठानी, क्योंकि वो बैठी थी वीडियो बना रही थी। और हम लोग वहाँ से देखिए खा पी के आए हैं। बाबू को देखिए देखिए बेबी जो नानू का गोदी में है, ये लिए है रिया पापा गोद में। और ये सोया था, इसको नींद से जगा के लाया है, गोदी में दिया है। तो देखिए कैसे किया है, एकदम पूरा अपना शकल बना के रखा है। आँख बंद कर रहा है, कभी खोल रहा है, क्योंकि इसको कच्चा नींद से उठा के ले आया है। अभी शाम के बच्चा लोग का सोने का होता है टाइम। क्या हुआ? जबरदस्ती उठा के लाया तुमको? तो देखिए कैसे मुंह बना रहा है पूरा एकदम। तो थोड़ा बहुत बस खिलाए उसको। और इधर मिट्ठू भी एंजॉय कर रहा है बाबू को देख के, क्योंकि इनका मिट्ठू तो यहाँ एकदम ये रहता है। बाबू अभी है तो और ये बोलते रहता है। तो ये देखिए नानी का गोदी में है, सो गया है। सोने के बाद ही इसको उठाया था तो फिर ये सो गया है। लेकिन वो हंसता खेलता खूब बढ़िया रंग के। और नेहा जो है मेरी जेठानी की लड़की, मेरी बाबू जो है उसकी मम्मी बनाई हुई है देखिए नाश्ता। तो आई है ससुराल से पहली बार बाबू को लेके, क्योंकि अभी छोटू बेबी है तो उतना भी काम, ठंडा का मौसम है तो नहीं कर सकती है अपना। और बस हल्का फल्का आई कर रही है। तो बनाई थी चना का घुगनी जो होता है, तो मुरही घुगनी हम लोग को परोस के दी। और ये देखिए खा पी के फिर हम लोग घर आ गए हैं। तो ये दुकान उठाए हैं क्योंकि लेट हो गया था, 7 बज गया था आते। और दुकान भी बंद था, कहीं जाने आने के बाद तो ये हो जाता है, दुकान बंद रखना पड़ जाता है। तो फिर आए हैं तो ये तुरंत में दुकान उठाए। और यहाँ बैठ के रिया यहाँ देखिए टीवी एंजॉय कर रही है, देख रही है। तो ये देखिए दोस्तों, अभी हम आ चुके हैं घर
और अभी अब जा रहे हैं, बहुत सारा काम है, खाना पीना बनाएंगे। रिया बैठी हुई है, अभी जा रहे हैं काम करने के लिए। रिया पापा भी दुकान खोले हैं, क्योंकि आज दुकान खोलने में भी बहुत लेट हो गया, 6:45 बज गया है। हेलो दोस्तों, कैसे हो? आशा करती हूँ सब अच्छे होंगे, भले चंगे होंगे, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। गुड इवनिंग। और ये देखिए अभी शाम का बज रहा है 7:15 बजा है। मेरा घड़ी फास्ट है 15 मिनट। तो अभी मैं बनाने जा रही हूँ ठंडा में जो बहुत लाभदायक होता है। तो देखिए मैं बना रही हूँ अभी क्या, तो अभी उसका तैयारी करके रखी हूँ। अभी जा रही हूँ इसको पीस के मिक्सर में थोड़ा चला के इसको, उसके बाद बनाने जा रहे हैं। तो देखिए अभी हम क्या बनाएंगे। तो ये देखिए सारा सामग्री एक जगह कर लिए हैं। ये देखिए ये मेथी है, ये किशमिश है, और ये छोहाड़ा है, ये अदरक है, ये है नारियल, और इधर रखे कटोरी में काजू, और ये देखिए थोड़ा थोड़ा ये कलौंजी है, मेथी है, ये जीरा है, अजवाइन है, और ये थोड़ा सा काली मिर्च है। तो ये सभी पीसेंगे इसको और पीस के बनाएंगे। ठंडा का मसाला तैयार करेंगे, जो भी बहुत लाभदायक है। ठंडा में खाने के बाद लोगों में होता है दर्द, सब ठीक हो जाता है इससे। तो अभी इसको दरदरा करके सब पीस लेंगे। और ये देखिए पीस के सब रेडी किए हैं ये। तो ये देखिए दोस्तों, जो भी मसाला हम आपको दिखाएं सारे भी पीस चुके हैं। ये अदरक है, ये गाय का घी, और ये है शक्कर गुड़, और ये जो भी पाउडर मसाला जो था भी जीरा, और है कलौंजी है, जीरा है, जो भी पाउडर था सारा चीज़ में डाल के एक साथ पीस लिए हैं। और ये देखिए ये नारियल का बुरादा बना लिए हैं इसको पूरा पीस के। और ये काजू का भी ये सूखा पीस लिए हैं। और ये फुला के भिगो के डाले थे, ये है छोहाड़ा, और ये है किशमिश थोड़ा गीला हो गया है। और ये डालेंगे इसमें, फोरन बना के रखे हुए हैं तड़का लगाने के लिए। कलौंजी और अजवाइन है। अभी देखिए बनाना चालू कर रहे हैं हम। और ये देखिए बनाने के लिए अभी हम कढ़ाई चढ़ाए हैं और इसमें घी डाले हैं और अजवाइन और मंगरेला। तो ये देखिए दोस्तों, इसमें थोड़ा सा सरसों तेल डाले हैं और मसाला डालेंगे डाल दिए हैं। और जेठानी के यहाँ गए थे तो वहाँ खाए थे, तो बोले थोड़ा घर में भी बना लेते हैं। ठंड का मौसम में सब खाना चाहिए, क्योंकि सर्दी खांसी में भी बहुत काम आता है। देखिए बना डाल रहे हैं मिक्स वाला जो भी पीसे, खराब भी नहीं होता है, जल्दी फ्रिज में रख दीजिए, अपना निकाल के खाइए गर्म करके। और अभी मौसम ऐसा है तो थोड़ा बहुत सर्दी जुकाम सबको रहता ही है थोड़ा बहुत, तो इसीलिए बोले बनाते हैं। तो जेठानी के यहाँ से आते ही मेरा बन गया मूड कि नहीं बनाना ही है तो बनाना है बस। तो दूसरा दिन देखिए बना रहे हैं। तो ये देखिए दोस्तों, मसाला पूरा फ्राई हो गया है। तो चलाते चलाते देखिए एकदम पूरा ये हो गया है। और मेरा थोड़ा ये हो गया था, गाढ़ा हो गया था, कढ़ाई में तेल छोड़ रहा है। और इसमें अब डालेंगे ये, और उनका थोड़ा पतला था फिर भी अच्छा लग रहा था खाने में। और ये भी डालिए अच्छा बना है, ऐसा कठोरा है कि थोड़ा टाइट करके इसको लड्डू की तरह। और ये दाल है देखिए किशमिश, टाइट नहीं किए थे, इसको थोड़ा चला लेके खा सकते हैं। तो ऐसा बना था, बहुत अच्छा टेस्टी। और सारा चीज़ देखिए अच्छा से भूंज के और हल्का सा पानी दे रहे हैं। उसके बाद नारियल दे रहे हैं इसमें, जो बुरादा करके रखे हुए थे दरदरा पीस के। और उसके बाद इसमें गुड़ डाल रहे हैं और इसके बाद चलाएंगे इसको, चला के पूरा इसको जब गुड़ गल जाएगा तो देखिए कलर इसमें आ गया है। और ऊपर से इसमें डाल रहे हैं काजू का, इसको भी दरदरा करके पीसे थे, और किशमिश वगैरह सब डाल दिए थे पहले ही। उधर पानी भी चढ़ा दिए थे, एक मौसम ठंडा था तो बोला थोड़ा सा पी लेगा पानी, ठंडा रात में पी लेता है, तो इसलिए पानी इधर चढ़ा दिए थे तसली में। तो ये देखिए आप लोग भी खाइए और बताइए। इसी के साथ वीडियो एंड करते हैं दोस्तों। बाय, गुड नाइट।